अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एम के एंटरटेनमेंट। दोस्तों आज फिर से आपके लिए एक और गोजरी बकरा लेके आया मुंडे में। इसका 62 केजी लाइव वेट है और इसकी 39 टू 40 हाइट है। अंडुल बकरा है, 2 दांत फ्रेश लगाया है माशाल्लाह। अगर कोई भाई लेने में इंटरेस्ट हो तो मुझे कॉल कर सकता है 6350427532 पे नंबर पर। और ये चोमू में अवेलेबल है। चोमू जयपुर के पास पड़ता है, 35 किलोमीटर की दूरी पे। माशाल्लाह बहुत ही अच्छा बकरा है। चारों पैर वाइट है, फेस वाइट है, फुल भूजरी में। अगर कोई लेना चाहे तो कॉल कर सकता है। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अगर ऐसे बकरा कोई लेना चाहे तो मुझे कॉल कर सकता है।